हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ एक ऐसा नुस्खा जो सर्दी जुकाम खांसी और सांस लेने की समस्या में भी फायदा करेगा। आइए देख लेते हैं इनके लिए किन किन सामान की ज़रूरत पड़ेगी। 15 तुलसी के पत्ते, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लेके कद्दूकस कर लेंगे, 1 स्पून हनी यानी शहद। अब एक स्ट्रेनर लेंगे और एक बाउल लेंगे, उसमें पिसी हुई तुलसी की पत्ती निकाल लेंगे। अब इसके रस को अच्छे से निचोड़ लेंगे और अगर रस नहीं निकलता है तो थोड़ा इसमें हाफ स्पून गुनगुना पानी ले लेंगे और उसको डाल के निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके रस को हमने निकाल लिया है। कद्दूकस किया हुआ अदरक भी इसमें डाल के इसका रस निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अदरक का भी रस निकाल लिया है। अगर आपसे अदरक का रस नहीं निकलता है तो इसमें थोड़ा सा पानी, गुनगुना पानी डाल के इसका रस निकाल लेंगे। अब एक पैन लेंगे, उसमें पानी डालेंगे और गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। पानी को थोड़ा गर्म होने देंगे। पानी गर्म हो चुका है। अब इसमें 1 मिनट तक इसको थोड़ा गर्म करना, केवल गुनगुना करना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको नीचे उतार लेंगे। अब इसमें 1 स्पून हनी मिलाएंगे यानी शहद। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, नुस्खा बन के रेडी है। इसे आप सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 बार 1-1 स्पून लेना है और छोटे बच्चे अगर हैं तो वो हाफ स्पून। अगर हमारा यह नुस्खा पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।